हमारी परंपरा है अतिथि देवो भव. लेडीज एंड जेंटलमैन, वी वुड लाइक टू वेलकम आर एस्टीम्ड गेस्ट फॉर टुडे, श्री हरदीप सिंह पुरी, ऑनरेबल मिनिस्टर, कैबिनेट मिनिस्टर फॉर सिविल एविएशन एंड मिनिस्टर ऑफ हाउसिंग अर्बन अफेयर्स. थैंक यू सर. आप सब चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं, फाइनेंशियल सर्विसेज इंडस्ट्री में हैं? यस सर. या तो अगर वो सही है तो जरा जोर से मेरे साथ कहिए, भारत माता की जय, भारत माता की जय, भारत माता की जय. वेल, बिताए हैं. आई वाज अ सिविल सर्वेंट, आई वाज अ मेंबर ऑफ द इंडियन फॉरेन सर्विस, और मैं जब रिटायर हुआ आई वाज इंडियाज एम्बेसडर टू द यूनाइटेड नेशंस इन न्यूयॉर्क. देखिए, नो मैटर विच वे यू लुक एट इट, इंडिया इज पॉइज्ड एट अ वेरी इंटरेस्टिंग जंक्चर इन आर एवोल्यूशन. द प्रोग्राम्स विच आर ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर हैज इंट्रोड्यूस्ड, दे आर नॉट ओनली प्रोवाइडिंग अ ट्रांसफॉर्मेशनल शिफ्ट हमारी मुस्लिम इस्लामिक बहनों को ट्रिपल तलाक की फैसिलिटी देना और उनसे छुटकारा पटाना, और सबसे ज्यादा राम जन्मभूमि और राम मंदिर का जो निर्णय है, आपको क्या लगता था कि ये हो जाएगा इतनी जल्दी? मैं अपने दिल से बताता हूं, मुझसे भी पूछा जाता तो मैं हमेशा कहता कि मैनिफेस्टो में है, हमारी इच्छा है और हम पूरा इसके लिए प्रयत्न करेंगे. पर मोदी जी हमारे इतिहास में ऐसे प्रधानमंत्री आए हैं जिन्होंने सिर्फ मार्गदर्शन नहीं, ये करके दिखाया. नॉट ओनली एमिनेंट इन योर प्रोफेशन, यू आर ऑल्सो द थॉट लीडर्स, यू आर द पीपल हु कैन एक्सप्लेन व्हाई द इकोनॉमी हैज टू ग्रो, व्हाट आर द स्टेप्स यू हैव टू टेक, एंड इट्स नॉट अ सिंपलिस्टिक नैरेटिव और फ्रीबीज ऑन द वन साइड. व्हाट ही Thank you so much, sir, for your valuable words. Hello. You have shown us a lot of facts and figures, and we promise, sir, as professionals, that the vision that you have shown us, that we have to make India a 5 trillion economy, so we all will join hands and make this dream come true. जैसा हमारी परंपरा है कि अतिथि देवो भव, तो ladies and gentlemen, we would like to welcome our esteemed guests with token of appreciation. First, I would like to welcome Shri J.P. Nadda ji, Honorable National President. आज हम सारे professionals यहाँ बैठे हुए हैं, और अगर हम professionals की बात करें तो हम सब में सबसे star professional performer Shri Gautam Gambhir ji हैं, who is Member of Parliament from East Delhi. सर, जैसा क्रिकेट के मैदान में चौके छक्के मारते हैं, सर जब से पॉलिटिक्स में आए हैं तब से भी सर ने चौके छक्के मारना छोड़ा नहीं है, और हमें कंट्री को 5 ट्रिलियन इकोनॉमी बनाने के लिए हम सभी को मिलके ऐसे ही चौके छक्के मारने हैं. और फील्ड में सर का टारगेट हमेशा बुल्स आई पे होता है, तो हम सारे प्रोफेशनल का भी टारगेट बुल्स आई पे रहता है. तो सर, हम सारे यूथ और जितने भी फाइनेंस प्रोफेशनल्स यहाँ बैठे हैं, we always inspire from you, sir. So sir is a youth icon, so please I welcome sir to please come on stage and share your experiences with us. Give a big round of applause for Shri Gautam Gambhir, sir. Bharat Mata Ki Jai. Respected BJP President J.P. Nadda ji, Union Minister Hardeep Puri ji, C.R. Patil ji, people on the stage, and my dear friends. First of all, thanks for inviting me here. It's an absolute honor to be among the professionals. See, I think most of the things are covered by Hardeep Puri sir, but I would like to share a little bit of what I've gone through in the last 6 or 7 months since I've joined politics. The most important thing is that I'm a Delhiite, born and brought up in Delhi, did my schooling from Delhi, did my college from Delhi, and I'm a very, very proud Delhiite. And what, see, I want to share a little bit of my own experience. When I was growing up, one day my dad asked me when I was 7 or 8 year old, and my dad asked me, what do you want to do?
Is it because I come from a business family, I come from a business background, so my mom turned around and said that her business join karega, aapka business join karega. So my dad turned around and told me, never. Jab tak khud apne pairon pe khade hoke kuch kamaoge nahi, tab tak business mein join karna. Then, when I turned 16, so he asked me, what do you want to do? I said, I want to join the army. He said, army? I said, yeah, I want to join the army. Then, as destiny would have it, say, I got into cricket because I was studying in bond school. We had some fabulous facilities, sporting facility. I played Ranji Trophy when I was in 12th. And then I went on to play for India when I was in third year college. The thing was, then he told me, when I told him that I want to join the army, he said, no, you come and join the business. I said, no, I want to do something on my own, and then I will come and join the business. So, hum Delhi ko saksham banana chahte hain lachar nahi, kyunki lachari sabse bada guna hai. Aur dekhiye, main freebies ke against kabhi bhi nahi tha, aur main kabhi hunga bhi nahi, lekin kyunki main apne dam pe kuch khud kar paya, isliye main har cheez value karta hu. और मैं हमेशा ये मानता हूँ, जो लोग अफोर्ड कर सकते हैं उनको पैसा देना चाहिए, तभी वो लोग वैल्यू करेंगे. मैं फ्रीबीज के अभी भी खिलाफ, यू डोंट टेक इट रॉन्ग, जो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते उनको फ्रीबीज मिलना चाहिए, लेकिन जो लोग अफोर्ड कर सकते हैं दे शुड वैल्यू थिंग्स. और वैल्यू करने में कोई खराबी नहीं है, एंड दैट इज हाउ अ कंट्री विल गो फॉरवर्ड, दैट इज हाउ दिल्ली विल गो फॉरवर्ड. In last 6 or 7 months, the amount of promises, sorry, in last 5 years, the amount of promises that has been made, it's been unreal. कि हम दिल्ली को लंदन, पेरिस, न्यूयॉर्क बनाओगे, बनाएंगे. It is absolutely not. We will not be able to do it. चाहे हमारी population देख लीजिए, हर तरीके से देख लीजिए, हम दिल्ली को लंदन, पेरिस, न्यूयॉर्क नहीं बना सकते, लेकिन हम दिल्ली को दिल्ली जरूर बना सकते हैं. और विकास की जगह पर विनाश किसने किया? बड़ी इंटरेस्टिंग बात है. मोदी जी काम नहीं करने देते, मोदी जी काम नहीं करने देते, मोदी जी काम नहीं करने देते. आजकल पोस्टर लगा रहा है, अच्छे बीते 5 साल. मतलब आप देखो ना, कितनी कॉन्ट्रोडिक्शन है. अच्छे बीते 5 साल, जब मैंने 4 बार बोला अच्छे बीते 5 साल तो बदल दिया, अब बोलता अच्छे होंगे 5 साल. अरे वो तो हमारे चलते होंगे अच्छे, तेरे चलते थोड़े होने वाले. तो ये राजनीति चल रही है. मैं सिर्फ आपसे एक ही निवेदन करना चाहता हूं, उमर खालिद दोनों के लिए प्रोसिक्यूशन की सैंक्शन दिल्ली पुलिस ने जनवरी 2019 से मांगी है. मुझे जवाब दो कि तुमने प्रोसिक्यूशन सैंक्शन क्यों नहीं किया? अब आप बताइए, ये राष्ट्रभक्ति है क्या जो नारे लगाए भारत तेरे टुकड़े टुकड़े, इंशाल्लाह इंशाल्लाह, अफजल हम शर्मिंदा हैं, तेरे कातिल जिंदा है. मतलब सुप्रीम कोर्ट के जज चार कातिल हो गए जिन्होंने सजा सुनाई थी, और इनको प्रोसिक्यूशन का सैंक्शन मांगने के लिए केजरीवाल ने 1 साल हो गया इनको परमिशन दे दी. ये है इनकी राष्ट्रभक्ति, ये है इनकी राष्ट्रभक्ति, इस तरीके से काम करती है. आप बताइए, शाहीन बाग में सर्जिल इमाम गया था कि नहीं गया? कहा था कि नहीं कहा था कि आसाम को भारत से अलग कर दो? कहा था. इसी मंच को शेयर किया है ना आपके नेताओं ने. संजय सिंह ने कहा कि नहीं कहा कि हम लोगों के कार्यकर्ता शाहीन बाग में लगे हुए. अगर मैं इस मंच पे आया हूं और मैं भाषण देता हूं और मेरे पास कोई राष्ट्र विरोधी भाषण देता है तो मेरा संबंध है कि नहीं है? तो मित्रों, मैं ज्यादा ना बोलता हूं आपसे. दिल्ली का विकास पहले भी हम ही ने किया. देखिए, देयर इज नो कॉन्ट्रोवर्सी एंड नो डिस्कशन एज फार एज द डेवलपमेंट इज कंसर्न. इट इज ओनली बीजेपी का दूसरा नाम ही विकास. ये ऑडिटिंग करने का काम ये सिर्फ बीजेपी करती है, बाकी सभी पॉलिटिक्स में कास्ट कॉम्बिनेशन इसका ऊपर का मिला. मैं हेल्थ मिनिस्टर था मोदी जी के आशीर्वाद से. इट इज द वर्ल्ड्स लार्जेस्ट हेल्थ कवरेज प्रोग्राम. एक अरब की जनसंख्या को WHO ने कहा है कि हमको इनको हेल्थ कवर देना है. ये WHO का टारगेट है. 50 करोड़ से 55 करोड़ आयुष्मान भारत में मोदी जी ने कवर कर डाला है, ये हमको समझना चाहिए. और 5 लाख रुपए का हेल्थ कवर
2800 बीमारियों को कवर करता है, ऑल टाइप्स ऑफ कैंसर्स, ऑल टाइप्स ऑफ ट्यूमर्स, ऑल टाइप्स ऑफ सर्जरीज, और ये डिजिटल है, ये डिजिटल है, यानी आप पेशेंट जब बाहर आएगा, डिस्चार्ज होगा, तो उसको SMS आएगा कि आपका इलाज हो गया, आर यू सेटिस्फाइड, आर यू डिस्चार्ज, आप कहेंगे यस, जैसे आप यस कह देंगे भारत सरकार का पैसा उस हॉस्पिटल को डिजिटली ट्रांसफर हो जाएगा। अभी तक और पूरा विश्वास है कि आप सब लोग भारतीय जनता पार्टी का समर्थन करेंगे। GST का एक विषय आया है, देखिए हमारी सरकार हमेशा कमिटेड है फॉर डेवलपमेंट, वी हैव टू गो फॉर $5 trillion इकॉनमी, और उसके लिए हम कृतसंकल्प हैं। आपके भी जो मुद्दे हैं GST में, आप बताइए जो पहली की GST और आपकी GST में जमीन आसमान का अंतर है कि नहीं? देर तो इट्स ए रेगुलर प्रोसेस। आपकी कुछ डिमांड्स आई हैं, मैं आपके साथ अलग से बैठूंगा, और हमारे स्थानीय जो मंत्री जी हैं वो भी बैठेंगे, और जो कुछ भी न्याय उचित होगा, चुनाव के दौरान हम इस तरीके से नहीं कह सकेंगे, लेकिन जो कुछ भी होगा वो हम हमेशा करेंगे, ये बात का पूर्ण विश्वास है। तो आपसे मैं खाली एक ही निवेदन करने आया हूँ कि आपका समर्थन मिले। भारतीय जनता पार्टी देश में एक परिवर्तन ला रही है, मोदी जी के नेतृत्व में आज गरीब आदमी को एम्पावरमेंट जो बात कर रहे थे, सशक्तिकरण करने का काम मोदी जी ने किया है, उस यात्रा को हम आगे बढ़ाएं, दिल्ली उससे अछूती न रहे, दिल्ली में भी ये काम हो। इन्हीं शब्दों के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। अगर किसी के कुछ भी सुझाव है, भारतीय जनता पार्टी एक रोड मैप के साथ $5 trillion इकोनॉमी को आगे लेके जाती है, जाना चाहती है, उसका एक रोड मैप तैयार किया है, 103 लाख करोड़ का जो एक्सपेंडिचर का, इंफ्रास्ट्रक्चर का, डेवलपमेंट का पूरा प्रयास किया है। तो मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी ने पहली बार एक चार्टर्ड अकाउंटेंट प्रोफेशनल्स को इतना महत्व दिया कि एक सेल पूरा भारतीय जनता पार्टी के उसमें था, चार्टर्ड अकाउंटेंट सेल, जिसने महत्वपूर्ण काम किया, उसमें मेरे साथ दीनदयाल जी भी थे और भी कई लोग यहां से जुड़े हुए थे। तो और आज भी पार्टी ने जनरल सेक्रेटरीज और अलग अलग पोस्ट पे चार्टर्ड अकाउंटेंट प्रोफेशनल्स को पूरा सम्मान दिया, स्थान दिया है। तो हम सब लोगों को इस समय भारतीय जनता पार्टी के साथ और उनके मजहब को मजबूत करके चलना चाहिए। जिस जिस की भी जो भी कोई भी समस्या होती है किसी भी तरह की, चाहे इंडस्ट्रीज की, बिजनेस कम्युनिटी की, ट्रेड एंड इंडस्ट्री की, प्रोफेशनल्स की, उनको सरकार पूरी तरह सुन के उनको बदलाव करने के लिए तैयार है। और पिछली GST के बाद भी 38 मीटिंग सरकार कर चुकी है और चीज़ों को बदल रही है। जुलाई में बजट आया था, उसके बाद 32 इनिशिएटिव सरकार ने अर्थव्यवस्था के लिए बदलाव के लिए किए थे। आने वाले समय में भी इस चीज़ को आगे लेके जाएंगे। चार्टर्ड अकाउंटेंट और कंपनी सेक्रेटरी और जो कॉस्ट अकाउंटेंट के तीनों इंस्टीट्यूट हैं, ये महत्वपूर्ण काम कर रहे हैं। ट्रांसपेरेंसी के लिए सरकार ने बजट में भी बहुत प्रावधान किए हैं, चाहे फिस्कल डेफिसिट की रेस्ट्रिक्शंस को भी ओवरकम करके, रिलैक्सेशन करके ये सब काम किए। तो मुझे लगता है कि देश की अर्थव्यवस्था बहुत तेज़ी से आगे बढ़ेगी, और यह केवल भारत ही नहीं कह रहा, विश्व कह रहा है। मोदी जी पूरी तरह से प्रतिबद्ध हैं और संकल्पित हैं कि हम कि हमारी देश की अर्थव्यवस्था आगे बढ़नी चाहिए। इस बात को हम सब लोगों को आगे जन जन तक ये संदेश फैलाएंगे तो हम इस लक्ष्य में जरूर सफल होंगे कि जो विजन 2020 हमारा है, देश को 2024 तक विश्व की 5वीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था जो आज है, उसको 3री सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था तक ले जाने का जो लक्ष्य है, उसको $5 trillion इकोनॉमी को हम जरूर प्राप्त करेंगे। मैं आयोजकों को, आज के कार्यक्रम के आयोजकों को, उनकी सफलता के इसके आयोजन के लिए बधाई देता हूं, और सभी प्रोफेशनल्स को यह आह्वान भी करते हैं कि जब भी किसी बात की उनको किसी बात के बारे में चर्चा करनी है, आर्थिक विषय वगैरह में, पूरी टीम है, भारतीय जनता पार्टी का ऑफिस है यहाँ पे, सब लोग आए, मिले, बात करें, चर्चा करके उसकी बात को लॉजिकल एंड तक फॉलो अप करके हम उसको इम्प्लीमेंट करवाने की पूरी तरह से प्रतिबद्धता आपके सामने दर्शाना चाहते हैं। धन्यवाद। थैंक यू सर। सर, क्योंकि आप हमारे ही प्रोफेशन से जुड़े हैं और आप पार्टी के साथ भी जुड़े हैं, तो हमें पूरी उम्मीद है कि आप हमें लेके आगे बढ़ेंगे और हम आपके बस पीछे पीछे चलने के लिए तैयार हैं।
थैंक यू सर, लोग क्लैपिंग मत बंद कीजिए. So I am CA Shalini Sharma, I was your host for today, and we are concluding this program. Mere liye bhi taali baja do, I have worked hard. So to conclude this, मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ करना चाहूँगी इस प्रोग्राम के बारे में. हम प्रोफेशनल्स को बहुत कम टाइम मिला ये प्रोग्राम को सक्सेसफुल बनाने में. आई थिंक नियरली 3 to 4 days, मतलब 4 days तो मैक्सिमम बोल रही हूँ मैं, बट फिर भी हमने सारे लोगों को बुलाया और आप लोग सब आज आए हैं यहाँ पे, चाहे वो CA हो, CS हो, लॉयर्स हो, CMA हो, वेदर इट बी एनी वन. सो आई एम रियली थैंकिंग यू अलॉट, और आगे भी अगर ऐसे कुछ प्रोग्राम्स होंगी सो ये मुझे उम्मीद है कि अगर हम लोग बुलाएंगे तो आप लोग ज़रूर आइएगा. सो आपने आ करके हमारा भी रिस्पेक्ट बनाया और हमने एक यूनिटी दिखाई कि शॉर्ट नोटिस में भी अगर प्रोफेशनल्स को बुलाया जाएगा तो वो अपनी प्रोफेशनलिज्म की वजह से अगर उन्होंने कमिट किया है तो दे विल श्योरली टर्न अप. सो ये मैं पर्सनली आपको बोलना चाह रही हूँ. सो अ बिग थैंक यू टू ऑल ऑफ यू प्रेजेंट किया. एक फोटो ले.